हाय दोस्तों, आपका स्वागत है सिद्धि फार्म में। तो दोस्तों, आज का वीडियो है वैक्सीन पर। तो आइए देखिए। दोस्तों, ये है लासोडा वैक्सीन, जो रानीखेत का डिसीज़ होता है उसके लिए। ये देखिए, लासोडा ये है पाउडर। ये 1000 डोज का वैक्सीन है। तो थोड़ा हम ज़्यादा ही बुलाते हैं क्योंकि गिरता है। ये देखिए, ये है लिक्विड। अब ये दोनों को, लिक्विड और पाउडर दोनों को मिक्स करना होता है हमें। और दोस्तों, ध्यान रखें कि लिक्विड को और पाउडर को बर्फ़ में ही रखें। और जब हम कबूतरों को वैक्सीन करें तो भी इसको बर्फ़ में ही रखें। तो वीडियो को देखिए, वीडियो में वैक्सीन करते हुए भी बताएंगे और आपको सब मिक्स करते हुए बताएंगे। इसके नाम का आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए। और कोई भी पोल्ट्री शॉप पर जो पोल्ट्री का सामान मिलता है मेडिकल, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। ये मिक्स का तरीका देखिए। ये लिक्विड और पाउडर हमें मिक्स कर लेना है, देखिए। और बाद में एक ऐसी छोटी बोतल में, जो ड्रॉप जिससे गिरे बोतल से, उसके अंदर भर के आप दे सकते हैं। ये देखिए, ये बोतल कुप्पी पूरी भर गई है। ये इसको ड्रॉपर देखिए, ऐसा बूंद निकलने होना इसमें से। ठीक है दोस्तों। और इसको हम एक ट्रे में लेंगे और उसके अंदर बर्फ़ भी रखेंगे साथ में। ये देखिए दोस्तों, बर्फ़ साथ में रखना पड़ेगा। और जितने भी हमारे पास कबूतर है, सबको बारी बारी से वैक्सीन करेंगे। और वीडियो पे साथ में बने रहिए, आपको मज़ा आएगा और नॉलेज भी होंगे साथ में कि वैक्सीन करने का तरीका कैसा होता है। ये हमारे फैंटल कुछ दिन पहले नए आए थे, आपने वीडियो देखे होंगे पिछले टाइम इनका। ये अभी अल्हम्दुलिल्लाह सेट हो रहे हैं सब। तो इनसे ही स्टार्ट करते हैं वैक्सीन। इधर पट्टे हैं कुछ फैंटल के। ये एक इंडियन फैंटल है, ब्लैक एंड वाइट। तो चलिए देखिए किस तरह से हमें वैक्सीन करना है। एक 2 बूंद आँख में डालना है और 2 बूंद नाक में। वैसा तो एक एक ही डालना चाहिए, बट हम 2 इसलिए डालते हैं, एक आधी मिस हो अगर। ये देखिए, हमारी कैट का इधर पीछे बाजू में रूम है इनका, फीमेलों का, मेल का जो भी है हमारे पास। ये एक मेल बैठा है सामने। तो चलिए, ये देखिए, नाक में इस तरह से डाल लीजिए 2 बूंद। तो बारी बारी से सभी कबूतरों को वैक्सीन होते रहेगा। वीडियो पे बने रहिए और हमारे चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आने वाली वीडियो के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए, कि जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेंगी या शौक की वीडियो रहेंगी, जो भी वीडियो रहेंगी हमारे फार्म पर क्या चलता है, वो आपको पहुंचती रहे। और जब भी टाइम मिला आप देखते रहे। तो ये है हमारे फैंटल ब्रीड। इंशाल्लाह आपको जो भी हमारे पास ब्रीड है उसका भी वैक्सीन करते हुए थोड़ा थोड़ा बताएंगे, साथ में बने रहिए। और पिछले टाइम मैंने आपको एक पाउडर का फ़ोटो डाला था, नोटिक्स। ये देखिए, नोटिक्स। हम जो पहले नए कबूतर आते हैं उनको पहले नोटिक्स मार के और डिवर्मिन करके फिर वैक्सीन करवा लेते हैं। फिर बाद में उनको लगभग 15 से 20 दिन अलग ही रखते हैं, क्वारंटाइन। ये जैसे अभी फैंटल है रखे हुए, उसके बाद हम हमारे ब्रीडिंग लाफ्ट में लेते हैं। तो दोस्तों, एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए, क्या अपन कितना भी महंगा कबूतर लाए, भले ही अपना कबूतर 100 रुपये का हो, पर उसके अंदर अपने नए कबूतर ना डाले। क्योंकि वो अपने कबूतर सेट रहते हैं अपने यहाँ पर, और कोई भी वायरस आया तो बहुत जल्दी इनमें फैलता है। तो इधर देखिए, बाकी इन्होंने इधर के ये साइड के 3 केज फैंसी के हो गए हैं वैक्सीन करना। और अभी ये लाहौरी के केज में है। ये हमारे सभी लाहौरी है, सब ब्रीडिंग पेयर है। ये बहुत ही सुंदर सुंदर कलर है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। और साइज़ भी बहुत अच्छी है इनकी, एकदम राउंड शेप में है।
ये देखिए गिरे बैठा है, फीमेल पट्ठा है वो। तो देखिए चल रहा है वैक्सीन। ये देखिए तरीका तो आपको याद है, 2 बूंद आँख में डालना और 2 बूंद नाक में। तो इसी तरह बारी बारी से सभी कबूतरों को होता रहेगा। दोस्तों याद रखें कि ये नवंबर का महीना और दिसंबर में ज़्यादातर बीमारी आती है, वायरल, क्योंकि सर्दी स्टार्ट होती है और टेढ़ी मुंडी की ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, कबूतर सूखे में आते हैं। तो उससे पहले वैक्सीन करा ले। हमारा ये टाइमिंग ही है वैक्सीन का। हम तो धूपकाला स्टार्ट होने से पहले, ठंडकाला स्टार्ट होने से पहले और बारिश स्टार्ट होने से पहले करवा लेते हैं वैक्सीन। और ब्रीडिंग के पहले तो हमारा पूरा कोर्स रहता है डिवर्मिन का, वो सब हो चुका है। तो ये दोनों मुज्जो और कैफ चालू है इनका वैक्सीन करना। तो आइए देखिए इधर जो ये रामपुरी में बच्चे हैं, बच्चों को भी वैक्सीन चल रहा है। बच्चों को भी करा सकते हैं, तरीका वही है, आँख में और नाक में। जितने कबूतर हैं हमारे पास, फैंसी हो सादे हो जो भी हो, फार्म पर जो भी परिंदे उनको सबको वैक्सीन करवा लेंगे हम। मुर्गियाँ भी है अंडों के लिए, तो उनका भी वैक्सीन हो जाएगा आज। मैंने 2000 बर्ड्स का वैक्सीन लाया था, यानी जितने भी पक्षी हैं उनका सबका वैक्सीन, एक ही वैक्सीन चलता है मुर्गियों को। इनको वैक्सीन तो वैसे ये मुर्गियों का ही है, लासोडा, क्योंकि कबूतरों की कोई मेडिसिन नहीं है अब, तो ये वैक्सीन उन पे काम करता है। अपने इधर, हमारे इधर आसानी से मिल जाता है। बाकी ये देखिए ये केज में ये सादे कबूतर है गोले, इनको पकड़ना बड़ा मुश्किल है। देखिए बहुत परेशान करने वाले हैं ये। पकड़ा